कोल्ड्रिप कफ सिरप पी विभिन्न राज्य में 20 रु अधिक शिशुंकर मृत्यु मामलें संपृक्त फार्म कंपानीर मालिक गिरफ। कोल्ड्रिप कफ सिरप प्रस्तुत करुवा तमिलनाडु फार्मा कंपानीर मालिकों को गिरफ कर पूर्वर श्रेसान फार्मास्यूटिकल्स विरोध में मामला रुजु कर तदंत जारी रही बेले कंपानीर मालिक रंगनाथन गोविंदन को गतकाली विलंबित राति चेन्नई मध्यप्रदेश पुलिस गिरफ कर हेफाजत को नहीं। मध्यप्रदेश छिंदवाड़ा समेत आउ किछि राज्य में कोल्ड्रिप कफ सिरप पी पिला माने किडनी संक्रमण शिकार होते 20 रु अधिक शिशुंकर मृत्यु होईछि। गिरफ श्रेसान फार्मास्यूटिकल्स कंपानी मालिक रंगनाथन तांको विरोध में आसिथिबा अभियोग को पूर्व खंडन करथिले। तांको गिरफ परे मध्य मध्यप्रदेश पुलिस संगीन दफा लगाइछि। कफ सिरप मृत्यु मामला फार्मा कंपानी मालिक गिरफ होइछंती। चेन्नई रु गिरफ करिछि मध्यप्रदेश पुलिस। कोल्ड्रिप कफ सिरप पी 20 रु अधिक शिशुंकर मृत्यु होइतिला। मध्यप्रदेश रे सर्वाधिक शिशुंकर मृत्यु होइछि। श्रेसान फार्मा कंपानी मालिक रंगनाथन गोविंदन गिरफ होइछंती। गिरफ परे संगीन दफा लगाइछि मध्यप्रदेश पुलिस। जी एसआईटी जो यहाँ से गई थी छिंदवाड़ा से, उसके द्वारा जो श्रीशान फार्मास्यूटिकल्स के जो मालिक हैं रंगराजन, उनको जो है लेट नाइट उनको जो है राउंड अप किया गया और उनकी अरेस्टिंग की गई है। सर अभी क्या चेन्नई कोर्ट में पेश किया जाएगा, उसके बाद छिंदवाड़ा कब तक लाने? हाँ जी, अब जो प्रक्रिया है उसके आगे के उनका मेडिकल और बाकी की जो कार्रवाई है वो चेन्नई से करके उनको फिर यहाँ लाया जाएगा।